लड़ो बेईमानों से, लड़ो बेईमानों से। रिकॉर्डिंग बाय पवन स्टूडियो जियापुर गाजीपुर। अमरजीत कुशीनगर। भारत के राजा मूल निवासी हो, देता पखंडवादियन के फांसी हो, पखंडवादियन के फांसी हो। भारत के राजा मूल निवासी हो, देता पखंडवादियन के फांसी हो। कि निकलो मकानों से, तैयारी कर लो जंग की, लड़ो बेईमानों से। तैयारी कर लो जंग की, लड़ो बेईमानों से। मटका पूर्वजों के गले में टंगल, देवी देवता के दूध दही जमल। बाबा साहेब उहे मटका हटवले, जवन मटका में थूक रहे भरल। मटका पूर्वजों के गले में टंगल, देवी देवता के दूध दही जमल। केहू ना दिलवलस अजदिया हो, कैसे उड़ी सोने के चिड़िया हो। हवा और तूफानों में तैयारी कर लो जंग की, लड़ो बेईमानों से। तैयारी कर लो जंग की, लड़ो बेईमानों से। नदी पोखरा तालाब के पानी, दुश्वार रहे छोड़ल निशानी। अत्याचार से न केहू बचावा, बाबा साहब से मिलल जिंदगानी। नदी पोखरा तालाब के पानी, दुश्वार रहे छोड़ल निशानी। अब नहीं जुल्म पीड़ा दुख बढ़ी, मनीष बाबा साहब के राह चली। मैदानों में तैयारी कर लो जंग की, लड़ो बेईमानों से। तैयारी कर लो जंग की,